नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल वर्मा आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं मेरे इस बिल्कुल नए वीडियो में। तो दोस्तों, आज आपको मैं एक बहुत ही डेली लाइफ में यूज़ होने वाले ऐप के बारे में बताने जा रहा हूं, जिससे कि है आप अपना बहुत सारा समय जो वेस्ट होता है वो बचा सकते हैं, अपना समय निकाल सकते हैं और किसी और काम को करने में कर सकते हैं। तो कहने का तात्पर्य है कि आप अपना समय बचा सकते हैं टोटली। तो दोस्तों, आपको अपने प्ले स्टोर में जाना होगा। प्ले स्टोर में जाकर आपने टाइप किया MTES। इतना टाइप करने के बाद आपने सर्च करना है। तो ऊपर देखिए दोस्तों, क्रिस के नाम से एक एप्लीकेशन आ गया है। तो ये आप लोगों को इंस्टॉल करना है। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, तो मेरे को ये ओपन का ऑप्शन दिखाएगा। तो आपने देखिए रेटिंग भी अच्छी है, 5 मिलियन लोगों ने इसको डाउनलोड कर रखा है दोस्तों। और क्या बताएं आपको। तो इसको आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ये स्पॉट योर ट्रेन पे करना है। तो इसके लिए दोस्तों, आपको जिस गाड़ी को आप देखना चाहते हैं उसका आपको नंबर याद रखना चाहिए, होना चाहिए। तो जैसे अब हमारे सिर्फ वो हिसार की तरफ से आने वाली है ट्रेन, तो उसका नंबर मैं यहाँ पे करता हूँ। मैंने किया 14,519। तो अब ये मेरे को उसकी लाइव रनिंग शो करेगा। तो दोस्तों, आपको यहाँ पे अपनी ट्रेन का नंबर फिल करना है, जैसे मैंने किया। तो ये आपको करेगा और जिस स्टेशन का आप देखना चाहते हैं वो यहाँ से चूज़ करके आप और वहाँ पे कर सकते हैं। जैसे मेरे को यहाँ मंडी आदमपुर का देखना है, तो यहाँ पे मैंने मंडी आदमपुर सेलेक्ट किया। टुडे मेरे को आज का देखना है, तो अब मैं करूँगा शो स्टेटस पे। ये देखिए दोस्तों, इसने बता दिया है कि जीता खेड़ी से डिपार्चर हुई है वो ट्रेन, और अराइवल यहाँ पे ये 7:37 पे आएगी 23 जनवरी को, और डिपार्चर होगी 7:39 पे। तो देखा दोस्तों आपने कितना अपने समय बचा सकते हैं आप इस एप्लीकेशन के द्वारा। आई होप दोस्तों, आई होप सो दैट यू लाइक दिस ऐप। थैंक यू दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, इस ऐप से आपका बहुत सारा समय बच सकता है। तो ये इससे आप कहीं भी किसी भी ट्रेन की लाइव रनिंग देख सकते हैं, किसी भी ट्रेन को फॉलो कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद।